रोग समाधान में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बच्चों को सर्दी में होने वाले जुखाम खांसी से बचने के लिए कुछ सावधानियां और कुछ घरेलू उपाय बताऊंगा। सबसे पहले है जो जुखाम खांसी होता है उसके जो कारण हैं उनसे बच्चे को बचाएं। जैसे बहुत सारे बच्चे सर्दी में ठंडा पानी पीते हैं, आइसक्रीम खाते हैं, इन सब से बचाएं। बहुत से बच्चों को धूल से, धुएं से, इन चीज़ों से एलर्जी होती है, क्योंकि जुखाम खांसी कोई बीमारी नहीं है, ये एक एलर्जी है। और इसके साथ अभी मैं आपको सावधानियां बताऊंगा। सावधानियों में बच्चों को गुनगुना पानी दें, बच्चों को संक्रमित रोग अर्थात इन्फेक्शियस डिजीज व्यक्ति से बचाएं, जैसे टीबी। ठंड के समय गर्म कपड़े ठीक से पहनाएं। नंबर 4, माता का आहार विहार ऋतु के अनुसार होना चाहिए। उसमें सभी पौष्टिक तत्व होने चाहिए, जैसे प्रोटीन, घी, दूध, मक्खन, फलों का रस। विशेष प्रयोग करना चाहिए ताकि जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनको सभी पौष्टिक तत्व मिले। माँ को खट्टी ठंडी चीज़ें ना दें, क्योंकि बच्चा माँ का दूध पीता है तो बच्चे को नुकसान करेगा। यदि आप नॉन वेज लेते हैं तो बच्चे को चिकन सूप भी दे सकते हैं। सामग्री: अदरक बेर के बराबर, काली मिर्च 3, बड़ी इलायची 1, तुलसी के पत्ते 5, गुड़ बेर के बराबर। यदि शहद डालना है तो उबलते समय में न डालें, छानने के बाद गुनगुने पानी में डालें। बनाने की विधि: अदरक, काली मिर्च, तुलसी पत्ते, बड़ी इलायची, गुड़, इन सब को आधा कप पानी में डालकर मंद आंच पर उबालें। जब 2 चम्मच रह जाएं फिर छान लें। फिर उसको यदि और मीठा मिलाना चाहते हैं तो शहद मिला सकते हैं। प्रयोग मात्रा और विधि: 5 से 10 बूंद सुबह शाम बच्चे को दें। यदि बच्चे का नाक बंद है, माँ अपनी उंगली से सरसों का तेल नाक पे लगाए और सादे पानी की भाप भी दे सकते हैं। बच्चे की आयु के अनुसार दवाई की मात्रा 15 मिलीग्राम से 125 मिलीग्राम तक दे सकते हैं। इसमें विशेषकर ध्यान रखें, जो छोटे बच्चे जो माँ का दूध पीते हैं उनको 5 बूंद गोद में बिठाकर या तकिए पर सिर थोड़ा ऊपर करके दें, क्योंकि यदि सिर सीधा लेटा कर देंगे तो पिलाने में कई बार सांस की नली में बूंद चली जा सकती है, जो बच्चे को हानि पहुंचा सकती है। किसी वैद्य की देखरेख में बच्चे को दवाई दें। आपको जो आज घरेलू उपाय बताया है इसको आप आजमाइए। अगर आपको इससे फ़ायदा लगे तो आप इसको दूसरों को भी बताइए, ताकि सभी का भला हो।